Let's start with question number 13. It's on page number 82. Textbook page number 82. Question number 13. Harsha and Shaya are partners of a partnership firm. From the following information, prepare final accounts. Trial balance of partnership firm of Harsha and Shaya is on 31st March 2017. Let's have a quick look at trial balance. Drawings, Harsha, dates are reported 1/10/2016, Shaya 1/1/2017. Current account, debit balance, Harsha, interest on capital, Harsha and Shaya, machinery, interest on loan, salary, bracket mapping, which is monthly rupees 1000, you may underline monthly rupees 1000. Salary of Shaya, debtors, receivable rank, bad debt, stock of goods 31st March 2017, insurance premium out of which rupees 1200 is for the year ending on 30th June 2017. Credit balance is capital account Harsha and Shaya, current account Shaya, interest on drawings Harsha and Shaya, loan of Harsha, bracket bank, it is given from 1/10/2016, you may underline. There are many hidden adjustments we have to take care. Rent, creditors, trading account, okay, so they have given us trading account results. So generally whenever they are giving trading account results, we may not need to prepare trading account. But after giving results of trading account, that means what? They have already given the result of trading account, still they have given some adjustment of trading account. Trading account ka result dene ke baad bhi agar trading account se related koi adjustment diya hai to hum log kya prepare karenge, revised trading account prepare karenge, uske andar hum log revision karenge, theek hai. Next is bank balance, interest on current account and suspense account is also given. You may tick mark suspense account. First adjustment, provide interest at the rate of 5% on capital, 6% on drawings and 10% on opening balance of current account. Now remember, interest on capital, interest on drawings, interest on current account, everything is also given in trial balance. And I am little surprised ki trial balance mein agar already de diya hai to fir adjustment mein kyun dusri baar diya hai. To jab hum log ye point karenge tab hum aasani se samjhenge, theek hai. Next is provide 10% depreciation on machinery. Monthly salary of Shaya is rupees 500. Total of sales book is undercast by rupees 300. 1700 are to be transferred to general reserve. These are all normal adjustments. Few of the things are extraordinary. Some hidden adjustments are also good. Baki sab cheeze normal thi hui hai. Theek hai? Let's start with the question. Agar hume sabse pehla adjustment interest on capital, interest on drawings, interest on current account, ye sab karna hai, to can I say, usse related jitni cheeze trial balance ke andar diye hai, hum log sabse pehle usko kya karenge, post kar denge respective places pe. Sabka dhyan yahan pe, everyone. They have given us capital, Harsha and Shaya ki 20,000, 30,000. So can we write down capital, Harsha, it is 20,000. And Shaya, it is 30,000. So can we keep a total of 50,000? Dono ka drawings diya hua hai 5,000 and 10,000. So I would like to write down drawings 5,000 and 10,000. They have also given us current account. Harsha ka opening balance, current account ka debit balance hai. Can you see that? So I would like to write down opening balance of Harsha 6,000 on the debit side. And Shaya ka jo opening balance hai, that opening balance will be kept on the credit side and the amount is 4,000. Have you got that? 4,000 rupees credit side pe uska opening balance trial balance mein diya hua hai. Now before I start with adjustment of interest on capital, I would like to see ki unhone kuch interest on capital mujhe trial balance mein diya hua hai. Can you remember, are you able to recall ki trial balance ki itni effect hoti hai? Only one effect hoti hai and adjustments ki kitni effects hoti hai? Do effect hoti hai. Fine. So chalo trial balance ki jo ek effect hoti hai wo pehle le lete hai. Interest on capital, we all know it comes on the debit side, Harsha and Shaya. I am intentionally leaving some space in between. Please check, Harsha ka interest on capital hai 700 aur Shaya ka interest on capital kitna hai? 1000. This is what they have given. But actually I want to calculate. Tell me from the adjustments, what is the rate of interest? 5%. It is 5%. Okay. Now keep your calcis in your hand. Calculator rakho aap log apne paas. Please verify. Harsha ki capital kitni hai?
20,000, make 20,000 का 5%. 1,000. कितना आता है? 1,000. Everyone is getting this 20,000 का 5%. कितना आ रहा है? 1,000. Now please check friends, यहाँ पे वर्षा में इफेक्ट कितने की दी हुई है? 700 की. अभी और कितना बाकी है? 300. Very good. अभी और कितना बाकी है? 300. So क्या मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ? Outstanding interest 300 rupees. That means भले टोटल इंटरेस्ट 1,000 रुपए है लेकिन उसमें से एडजस्टमेंट कितने का है? सिर्फ 300 रुपए का है. सो 300 की एक इफेक्ट यहाँ पे और दूसरी इफेक्ट हम लोग हर्षा के अकाउंट में बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. सेम वे लेट्स डू इट अगेन. छाया के लिए क्या होगा? 30,000 का 5%. डू इट. 1500 और दिया कितना हुआ? 1,000. सो कैन आई राइट डाउन आउटस्टैंडिंग 500 एंड अनदर इफेक्ट विल बी ओवर हियर फॉर 500. And you may make the total and keep it in the outer column. Can we say it is 2,500? Can we say it is 2,500? Let's see next. उन्होंने बोला है 6% on drawings. भाई मैं calculation तो बाद में करूँगा. पहले मुझे original interest on drawings जो sum में दिया है, I would like to write them over here. Tell me, हर्षा में interest on drawings must be provided on the credit side. Please check. हर्षा में कितना दिया हुआ है? भाई सबको मिल रहा है ओरिजिनल ट्रायल बैलेंस के अंदर. ट्रायल बैलेंस में क्रेडिट साइड पे इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स उसमें हर्षा में 100 रुपीज एंड छाया में कितना दिया हुआ है? 50 रुपीज. आई वुड लाइक टू कैलकुलेट. प्लीज चेक. मुझे एक बात बताओ, ट्रायल बैलेंस पे देख के हर्षा का डेट ऑफ विड्रॉल कौन सा था? डेट ऑफ विड्रॉल 1/10/2016 was the date of withdrawal. Drawings के बाद में पता है आपको ब्रैकेट करके दिया हुआ है 1/10/2016. कितने महीने हुए? कितने महीने हुए? इट इज 6 months. प्लीज चेक. 110 मतलब अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च. सो इट इज 6 months. सो डू वन थिंग इन योर कैलसीज. हर्षा में ड्रॉइंग्स था 5000 रुपए का. सो प्लीज पुट इट 5000 इनटू 6 बाय 12 एंड इनटू 6%. इज इट कमिंग 150 रुपीज? अगर ये 150 रुपीज है यहाँ पे ऑलरेडी कितना दिया हुआ है? 100. तो कैन आई राइट डाउन आउटस्टैंडिंग कितना करेंगे हम लोग? 50. और 50 की दूसरी इफेक्ट हम लोग यहाँ पे दे देंगे 2 इंटरेस्ट on drawings. Now let's do same thing with Chaya. Chaya mein date of drawing kaun sa diya hua hai? 1/1/17. Can I say January, February, March? There are 3 months, January, February, March. So please do it 10,000 multiplied by 3 by 12 and multiplied by 6%. Once again, कितना आ रहा है? 150. यहाँ पे कितना दिया हुआ है? 50. तो can we say outstanding यहाँ पे 100 होगा एंड उसका दूसरा इफेक्ट यहाँ पे आएगा. What is the total? It comes to 300. भाई पता चल रहा है सबको? This is an extraordinary part in this example. यही तो सीखना है हमें इस question के अंदर. Please check once again with current account. आप सब जानते हो अगर current account का balance debit balance है. ध्यान सबका यहाँ पे. अगर करंट अकाउंट का बैलेंस डेबिट बैलेंस है तो उसके कुछ उसका कुछ भी इंटरेस्ट होगा उसकी एक इफेक्ट यहाँ पे आएगी और दूसरी यहाँ पे आएगी. ऑपोजिट में जाती है ना. अगर यहाँ पे डेबिट में आएगी तो पी एंड एल अकाउंट में कहाँ पे आएगी? क्रेडिट साइड पे आएगी. प्लीज वेरीफाई. हम लोग हर्षा के लिए चेक करना चाहते हैं इंटरेस्ट फ्रॉम करंट अकाउंट बट आई गेस क्रेडिट बैलेंसिस में टेक्स्ट बुक में क्रेडिट बैलेंसिस में प्लीज चेक सेकेंड लास्ट आइटम क्या लिखा हुआ है. क्रेडिट बैलेंसेस में सेकंड लास्ट आइटम क्या लिखा है? इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट ऑफ हर्षा कितना अमाउंट दिया हुआ है? 100 दिया हुआ है. इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट उसमें भी हर्षा और उसमें कितना दिया है? 100. ऑलराइट, ये तो ट्रायल बैलेंस में था, मैंने एक इफेक्ट दे दी. नाउ वेरीफाई. हर्षा का डेबिट बैलेंस कितना है? 6,000 और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 10% मतलब कितना होगा? 600 में से कितने की इफेक्ट ऑलरेडी आ चुकी है? 100. तो मुझे और कितनी करनी पड़ेगी? आउटस्टैंडिंग 500, आउटर कॉलम इट इज 600 एंड हियर इट विल बी 500. क्या लिखेंगे यहाँ पे? इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट. मुझे सेम वे करना है, मुझे सेम वे करना है छाया का करंट अकाउंट. अब छाया के करंट अकाउंट के अंदर कितना है अमाउंट? 4,000 रुपीज इज द क्रेडिट बैलेंस. कितना अमाउंट है? 4,000 रुपीज इज द क्रेडिट बैलेंस. मुझे बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है करंट अकाउंट पे? 10%. 4,000 का 10% कितना होगा? 400. तो कैन आई राइट डाउन बाय इंटरेस्ट ऑन करंट अकाउंट इट इज 400 एंड दूसरा इफेक्ट इसका ऑपोजिट साइड पे आएगा
यू कैन चेक छाया के अंदर उन्होंने कुछ भी ट्रायल बैलेंस पे नहीं दिया है, यू कैन वेरीफाई इट ऑन द डेबिट साइड, अगर नहीं दिया है तो पूरा इंटरेस्ट अब हमें ही देना पड़ेगा, ठीक है. सो 400 and 400 विल बी ऑन द ऑपोजिट साइड. चलिए नेक्स्ट, प्रोवाइड 10% डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी. कैन यू टेल मी मशीनरी का टोटल अमाउंट कितना है? मशीनरी का टोटल अमाउंट इज 40,000 एंड 10% इज द डेप्रिसिएशन, सो दैट कम्स टू 4,000. आफ्टर पावर इट इज गोइंग टू बी 36,000. सो नाउ यहां पे दूसरी इफेक्ट देंगे. दूसरी इफेक्ट कहां पे आएगी? पी एंड एल अकाउंट में डेबिट साइड पे. टू डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी इट इज 4,000 rupees. Is it fine? ठीक है. Next one, monthly salary of Chaya is ₹500. Can you count? अगर हम लोग किसी भी partner को ₹500 monthly salary देते हैं तो साल भर का कितना होता है? Very good, 6,000. आप मुझे trial balance में देख के बताइए salary of Chaya कितना दिया हुआ है? 5,500. Trial balance में everyone please try to search कितना दिया हुआ है? 5,500. So कह रहे हैं इसे जो trial balance में दिया है उसकी एक effect देंगे to salary of Chaya. 5,500 and plus outstanding 500, total comes to 6,000 and second effect will be over here by salary, it is Chaya mein 500. Sab kya aa raha hai? Chal di next. Total of sales book is undercast by ₹300. Please underline the word undercast. Please underline the word undercast. इसमें दो बातें आपको समझनी है. पहली बात, ये अंडरकास्ट मतलब क्या हुआ? सेल्स कम काउंट हुआ है. अंडरकास्टिंग मतलब कम काउंट होना, तो सेल्स कम काउंट हुआ है. तो अब इसको रेक्टिफाई करने के लिए हम लोग क्या करेंगे? सेल्स में ऐड कर देंगे, सेल्स को बढ़ा देंगे. अगर हम लोग सेल्स में ऐड करते हैं, सेल्स को बढ़ाते हैं, तो कहना इसे इफेक्ट यहाँ पे क्रेडिट साइड पे आएगी बाय सेल्स. कितने रुपए? 300. रिमेंबर मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स विल कमिट अ मिस्टेक. वो लोग यही एक बात लर्न करके चलते हैं, सेल्स में ऐड तो सेल्स में ऐड तो डेटर्स में ऐड, लेकिन यहाँ पे नहीं होगा. यू कैन वंस अगेन अंडरलाइन और स्क्वायर द वर्ड अंडर कास्ट, और यू कैन स्क्वायर द वर्ड कास्ट. इट इज अ कास्टिंग एरर. फ्रेंड्स रिमेंबर, कास्टिंग एरर हमेशा सिंगल साइडेड एरर रहता है. दैट मींस व्हाट? इसकी एक ही इफेक्ट आएगी यहाँ पे 300 rupees. अब आपको लगेगा कि अगर सर इसकी एक ही इफेक्ट आएगी तो हमारा फाइनल अकाउंट टैली कैसे होगा? तो रिमेंबर मैंने क्रेडिट साइड पे एक लास्ट आइटम टिक मार्क करवाई थी, वो था सस्पेंस अकाउंट. मतलब कि उनका ही ट्रायल बैलेंस टैली नहीं हो रहा था, उन्होंने ही ये 300 rupees सस्पेंस अकाउंट में डाले थे. हमने हम लोग दो इफेक्ट कैसे देंगे? एक इफेक्ट अनरिकॉर्डेड सेल्स में और दूसरा सस्पेंस अकाउंट वहां से रिमूव हो जाएगा. खत्म हो गया, सस्पेंस अकाउंट वहां से रिमूव हो जाएगा. ठीक है, व्हाट इज नेक्स्ट? 1700 आर टू बी ट्रांसफर्ड टू जनरल रिजर्व. यू नो ये मैं कर पाऊंगा लेकिन एंड में करूंगा तो भी चलेगा. अभी करना है तो अभी भी कर सकते हैं. ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व, आई कैन गिव एंट्री. कोई भी रिजर्व अगर क्रिएट करना है ना तो वो हम लोग जनरली ये पी एंड एल अप्रोप्रिएशन से करेंगे. एक इफेक्ट यहाँ पे और दूसरा लायबिलिटी साइड पे जनरल रिजर्व. 1700. डन ऑल द एडजस्टमेंट्स. नाउ लेट्स स्टार्ट विद द ट्रायल बैलेंस. ट्रायल बैलेंस के अंदर ड्राइंग्स ऑलरेडी टेकन केयर. करंट अकाउंट हो गया. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज ऑल्सो डन. मशीनरी इज ऑल्सो डन. इंटरेस्ट ऑन लोन इज 200. Now let me write down first of all interest on loan, it is 200. Now please try to verify ये जो loan है वो सामने दी हुई है. loan of Harsha दिख रहा है, इसमें bracket में आपको date भी दिया हुआ है. please check loan of Harsha. कितना amount है loan of Harsha? 10,000. date कौन सी लिखी हुई है? 1/10/2016. okay, मुझे एक बात बताओ, partner की loan में by default कितना interest दे रहा है? 6%. Do one thing, 10,000 multiplied by 6% into 6 by 12. Very good, 300. 300 में से already कितना interest दिया हुआ है? 200 is already given in the trial balance. इसकी एक effect and plus करेंगे हम लोग outstanding interest 100. And यहाँ पे भी हम लोग क्या करेंगे? Plus outstanding interest 100. So 10,000. Is it done? ठीक है. Next check करो. Salary जिसमें उन्होंने बोला है monthly 1,000 एंड टोटल उन्होंने कितना दिया हुआ है? 13,000. आई वुड लाइक टू राइट डाउन सैलरी 13,000. अब आप मुझे एक बात बताओ, अगर मंथली 1,000 rupees हो सैलरी तो टोटल होनी कितनी चाहिए? लेकिन यार उन्होंने कितनी पे कर दी तो क्या कहेंगे इसको? 1,000 rupees इज प्रीपेड. पता चल रहा है कि नहीं चल रहा है? टोटल
मंथली अगर 1000 है तो ईयरली 12 होनी चाहिए, लेकिन पे कर दिए 13, तो माइनस करेंगे हम लोग यहां से प्रीपेड 1000, आउटर कॉलम में हम लोग लिख देंगे 12000, यहां पे प्रीपेड सैलरी इट इज 1000, प्रीपेड सैलरी क्या हो जाएगा यहां पे 1000। टेल मी नेक्स्ट, सैलरी ऑफ चाय इज ऑलरेडी डन, डेटर्स 15000 ऐसे ही रख देंगे, इज नो एडजस्टमेंट इन डेटर्स 15000। व्हाट इज नेक्स्ट, रिसीवेबल रेंट, सो रेंट रिसीवेबल इट इज 2000, असेट में जाएगा। बैड डेट्स, इफ नथिंग मोर इज गिवन आई कैन कीप बैड डेट एज एन एक्सपेंस, सो उसको सिर्फ यहां पे दिखा देना और कुछ नहीं। स्टॉक ऑफ गुड्स ट्रेड्स क्लोजिंग स्टॉक That too given in trial balance. Trial balance yani ek hi effect denge hum log. Closing stock kitna hai? 10,000. Please verify insurance premium. Please verify insurance premium. Kitna diya hua hai insurance premium? 2,000 diya hua hai. This is interesting. Bracket mein kuch content diya hua hai. Out of which rupees 1200 is for the year ending on 30th June 2017. For the year ending on 30th June 2017. Let me make a working note over here. Insurance premium. Come and tell me. ये कब end होता है? 30th June 2017 को? We are talking about some 1200 figure. Remember, total insurance premium 2000 हो या 20000 हो. Adjustment कितने रुपए में है? सिर्फ 1200 रुपए वाले में ही adjustment है. So we are least concerned कि total figure कितना है. बराबर है, तो प्लीज चेक ये इंश्योरेंस प्रीमियम खत्म कब होता है 30th जून 2017 को, आपका ईयर कब खत्म होता है 31st मार्च 2017 को, कैन आई से ये टोटल 3 मंथ्स आगे निकल गया है, कैन आई से ये टोटल 3 मंथ्स का एडवांस में पे हो गया है, तो कैन वी पुट अ स्टेप लाइक दिस, 12 महीनों के लिए 1200 रुपए तो 3 महीनों के लिए कितना, तो 300 रुपए आएगा, एक बार 12 महीनों के लिए 1200 रुपए तो 3 मंथ्स के लिए कितना 300 रुपीस प्रीपेड आएगा, पता चल रहा है लास्ट में कैसे होगा, 12 मंथ्स के लिए 1200 रुपीस से 3 मंथ्स कहां से आए 31st मार्च से 30th जून तक, तो 3 मंथ्स का कितना 300 रुपीस, अगर ये 300 प्रीपेड है तो यहां से माइनस करना पड़ेगा प्रीपेड 300 रुपीस, एंड दूसरा इफेक्ट कहां पे आएगा, प्रीपेड इंश्योरेंस इट इज 300 रुपीस। If you want to ask any doubt, please ask. Not to worry. पूछ लो। No, it is for 12 months. Always remember, in the absence of any specific information, license fees, insurance, all these things are paid for 12 months only. That means, if I am writing a check in the month of June, it will be for till next June. पता चल रहा है, सो ऑलवेज ये जो कुछ भी फिगर दिया है 1200 रुपए कुछ नहीं बोला है तो वो 12 महीनों का होता है, तो 12 महीनों के 1200 रुपए, तो ये जो 12 मंथ्स है ना उसमें 3 महीने मेरे फाइनेंशियल ईयर में फॉल नहीं करते, व्हाई, बिकॉज़ माय फाइनेंशियल ईयर इज एंडिंग ऑन 31st मार्च एंड इंश्योरेंस प्रीमियम है इट इज एंडिंग ऑन 30th जून, तो 3 महीने वो आगे निकल गया है, तो व्हाट आई कैन डू, उसका एडजस्टमेंट करेंगे हम लोग कि 12 महीनों का 1200 3 मंथ्स का कितना, इतना प्रीपेड यहां से निकल जाएगा और असेट में चला, इज इट फाइन, ठीक है, लेट्स गो फर्दर, कैपिटल अकाउंट डन, करंट डन, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, लोन भी हो गया है, रेंट की इफेक्ट देनी है, फ्रेंड्स रेंट मस्ट बी ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ पी एंड एल, रेंट कितना है 12000, क्रेडिटर्स कितने दिए हुए, क्रेडिटर्स इज 5000, ट्रेडिंग अकाउंट यानी कि ये ओपनिंग जो है वो कितना है 24700, what is next, bank balance, that is bank overdraft बोल सकते हैं हम इसको, it is 5450, interest from current account and suspense account both are done, so now we need to close our question, so थोड़ा help करना calculation में, can we say 25000 is a revised gross profit, तो यहाँ पे आ जाएगा 25000, यस, क्रेडिट साइड का टोटल जो है वो कितना हो जाता है 37000, इफ आई कीप द सेम टोटल ओवर हियर 37000, अगर हम लोग 37000 यहां पे रख देते हैं तो कितना आ रहा है
19400. ये क्या बन जाएगा हमारा? नो, ये यू नीड टू कैलकुलेट अगेन. 17700 क्या बन जाएगा हमारा? नेट प्रॉफिट. So if we are keeping this net profit over here 17700, so it is 18600, isn't it? Get the balancing figure. 8000. Harsha and Chaya, tell me by reading the example कि उन्होंने कुछ profit sharing ratio दिया हुआ है? नहीं दिया है तो equal count करेंगे. Equal का मतलब क्या हुआ? 4000. I am keeping the same profit over here. It is 4000 and 4000. Let's make this total. कहाँ पे ज़्यादा total आ रहा है? ये तो debit में ही ज़्यादा है. Same I will keep over here. 11550. Get the balancing figure. 7250 is closing balance. यहाँ पे भी debit में ज़्यादा आ रहा है. 10100. 700. And 700. Okay, remember ये दोनों debit balances है. अगर ये दोनों debit balances है तो हम लोग क्या करेंगे? यहाँ पे लिखेंगे current account. Harsha and Chaya. 7250 and 700. So total is 7950. Let's make the total. 7250. Is it fine with everyone? All right. Done. Please write it down.